हे एवरीवन, हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल। एक छोटी सी वीडियो बना रही हूँ आप लोगों के साथ अपना CHSL 2021 के टाइपिंग टेस्ट का एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए। ये मेरा सेकंड टाइपिंग टेस्ट था। इससे पहले मैंने CHSL 2020 का टाइपिंग टेस्ट दिया था, वो मेरा लाइफ का फर्स्ट टाइपिंग टेस्ट था। उससे पहले ना मैंने कभी टाइपिंग की प्रैक्टिस की थी और ना ही कभी कोई टाइपिंग टेस्ट दिया था। बट आप में शायद कुछ लोगों ने देखा भी हो, मैंने अपना CHSL 2020 का स्कोर कार्ड चैनल में शेयर किया हुआ है, जिसमें मेरे 239 स्कोर था आउट ऑफ 300। बट इस स्कोर के बावजूद भी मेरा फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाया था, जस्ट बिकॉज ऑफ टाइपिंग। ठीक है, वो मेरा फर्स्ट टाइपिंग टेस्ट था, तो वहाँ मैं थोड़ा नर्वस हो गई और एंग्जाइटी की वजह से मेरे हैंड शिवर कर गए, जिस वजह से मैं अपना टेस्ट भी पूरा नहीं कर पाई थी। ठीक है, और मुझे काफ़ी दुख हुआ था उस चीज़ का कि मैंने इतनी प्रैक्टिस करी थी टाइपिंग की और स्कोर भी मेरा ठीक था, स्टिल मैं उस पेपर को क्लियर नहीं कर पाई। तो आज ये जो था मेरा ये सेकंड टाइपिंग टेस्ट था और लिटरली मुझे बहुत डर था कि मेरे साथ सेम चीज़ रिपीट ना हो जाए और मैं आज भी वही ब्लंडर ना कर दूँ जो मेरे साथ उस दिन हो गया था CHSL 2020 के टाइपिंग टेस्ट में। बट लकीली आज ऐसा कुछ नहीं हुआ। आज मेरा टाइपिंग टेस्ट बिल्कुल सही गया। फर्स्ट शिफ्ट में मेरा एग्ज़ाम था और टॉपिक जो था वो स्लीप प्रेशर से रिलेटेड कोई टॉपिक था और मेरे जो की स्ट्रोक्स बने थे वो 1757 थे। तो अप्रॉक्सीमेटली 1756-57 इतने ही स्ट्रोक्स थे फर्स्ट शिफ्ट में जो पैसेज आया था उसमें। और आज आज मेरा जो पैसेज था वो टाइम से पहले कंप्लीट हो गया था। मुझे डर था कि मैं कंप्लीट ही ना कर पाऊँ, बट लकीली मेरा जो पैसेज था आज वो टाइम से पहले कंप्लीट हो गया था और मुझे थोड़ा सा टाइम मिल भी गया था अपना पैसेज को चेक करने के लिए। तो मैंने हाफ़ पैसेज अपना चेक भी कर लिया था, कुछ मिस्टेक्स भी निकली थी वो मैंने करेक्ट कर ली थी। तो फाइनली मैं ये वाला टाइपिंग टेस्ट दे आई हूँ और होपफुली ये मेरा क्लियर भी हो जाएगा। इतनी ज़्यादा मैंने मिस्टेक्स नहीं की होंगी। तो देखते हैं कट ऑफ कितनी जाती है और क्या फ़ाइनल मेरा सिलेक्शन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, वो तो बात की बात है। बट टाइपिंग टेस्ट का जो फ़ियर था वो मेरे माइंड से निकल गया। तो अगर आज भी कोई स्टूडेंट ऐसा हो जिसका टाइपिंग नहीं हो पाया हो या जो मेरी तरह नर्वस हो गया हो एग्ज़ाम में, तो प्लीज़ होप को लूज़ मत करना। मेरे साथ भी लास्ट टाइम का ही हुआ था। मैं भी बहुत ज़्यादा मुझे बहुत एक्सट्रीम, जो बोलते हैं ना, एक्सट्रीम लेवल का पेन हुआ था कि मैं यार स्कोर के बावजूद भी टाइपिंग की वजह से फ़ेल हो गई, टाइपिंग की वजह से नहीं कर पाई। बट कोई बात नहीं, जो होता है अच्छे के लिए होता है। उसके बाद अभी और भी एग्ज़ाम्स हैं, एक एग्ज़ाम नहीं हुआ तो कोई बात नहीं। आप होप मत लूज़ करना, आगे जो एग्ज़ाम्स आ रहे हैं उसकी प्रैक्टिस करना। आगे आपके लिए डेफिनेटली कुछ ना कुछ आपके साथ अच्छा ही होगा। तो कीप प्रैक्टिसिंग, प्रैक्टिस मत रोकिए। टाइपिंग तो देखो ऐसी चीज़ है, अब CGL का एग्ज़ाम आएगा उसमें भी टाइपिंग चाहिए चाहिए होती है, CHSL का जो होगा उसमें भी टाइपिंग चाहिए। तो थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस करते रहिए। अगर आज नहीं हो पाया है, किसी के साथ मेरी जैसी प्रॉब्लम हो गई है, तो कोई बात नहीं। आप बिल्कुल होप मत लूज़ करना, बस यही बोलूँगी। कोशिश करते रहना, आगे वाला ज़रूर निकलेगा। ये फ़र्स्ट टाइम की नर्वसनेस होती है जिसकी वजह से हम नहीं कर पाते हैं एग्ज़ाम में परफॉर्म। ऐसा नहीं होता कि हमारी स्पीड नहीं है, मेरी भी काफ़ी अच्छी खासी स्पीड थी जब मैं फ़र्स्ट टाइम टाइपिंग देने गई थी। बट वही एंग्जाइटी, एग्ज़ाम प्रेशर, इन सब की वजह से ऐसा हुआ था। बट इस बार मेरा होपफुली क्लियर हो जाएगा टाइपिंग। तो आगे तो जो भी कट ऑफ होगी वो तो रिज़ल्ट तो कट ऑफ के बाद ही पता चलेगा। बट मैं बस यही अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाह रही थी कि अगर एक बार किसी के साथ नहीं हुआ है, एक बार किसी का कोई एग्ज़ाम नहीं निकला है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि कभी एग्ज़ाम नहीं निकल सकता। कीप प्रैक्टिसिंग, कीप वर्किंग हार्ड, एग्ज़ाम एक ना एक दिन ज़रूर निकलेगा। ओके, तो बाय बाय, टेक केयर।